Okay, so I hope the screen is visible. Yes, is the Word file visible? No. No, sir. अच्छा वो बंद कर दिया है। रिकॉर्डिंग के साथ उसको भी बंद कर दिया था। ठीक है। Now check. Yes, sir. Okay. So before the exam, we were discussing about the in-degree and out-degree of the vertex. Now we will discuss about the partially ordered set. Partially ordered sets are basically known as posets. Okay. Partially ordered sets are known as posets. Okay. वो partial order है because we will discuss why it is said to be a partial order. उसके लिए first we will discuss about the anti-symmetric relation. We have seen about the symmetric relations, right? What do you mean by symmetric relation? If x is related to y, then y should be related to x. Then only it will be symmetric. मतलब bidirectional. Sort of bidirectional हो गया symmetric मतलब. Anti-symmetric, what it says? A relation R on A. A relation R on A is said to be anti-symmetric. If x is related to y and y is related to x, then we should get x is equal to y. Okay? If x is related to y and y is related to x, then we should get x is equal to y. So यहाँ पे दोनों है, x related to y भी होना चाहिए and y related to x भी होना चाहिए. If that is the case, तो आप अगर अपने को मिल रहा है x is equal to y, तो we say the relation is anti-symmetric. Simple example of an anti-symmetric relation is the relation of subset. Okay, relation of subset is anti-symmetric because we had seen that if A is a subset of B. And B is a subset of A. Okay, if A is a subset of B and B is a subset of A, then we get A is equal to B. Right? We get A is equal to B. ये हम लोगों को result में भी use करते हैं, property में भी. ये तो property है जो हम लोग result solve करने के लिए use कर रहा था. Hope I remember how do we prove two sets are equal and In set theory, we had seen that A is subset of B and B is subset of A. Then we say A is equal to B. और ये भी तुम्हारा bidirectional था. If only right. So relation of subset is anti-symmetric. Another example is about less than or equal to. X is less than or equal to Y. X is less than or equal to y. That is also an example of a anti-symmetric relation. Okay, that is also an example of anti-symmetric relation because if x is less than or equal to y and y is less than or equal to x, then we get x is equal to y. Okay. The relation R on set A is said to be a partial ordered relation if it is reflexive, anti-symmetric, and transitive. Okay, if it is reflexive, anti-symmetric, and transitive. See, अगर वो reflexive है, symmetric है और वो transitive है, तो क्या होता है वो? अगर वो रिफ्लेक्सिव है इक्विवेलेंस गुड तो वो इक्विवेलेंस होता है.
तो रिफ्लेक्सिव है, एंटीसिमेट्रिक है एंड ट्रांसिटिव है, तो वो पार्शियल ऑर्डर रिलेशन होगा. तो अ सेट ए टुगेदर विद अ पार्शियल ऑर्डर रिलेशन इज सेट टू बी अ पार्शियली ऑर्डर्ड सेट विच इज नथिंग बट नोन एज अ पोसेट. ठीक है, सो व्हाट इज अ पोसेट? पोसेट इज नथिंग बट अ पार्शियल ऑर्डर्ड, सॉरी, पोसेट का मीनिंग इज पार्शियल ऑर्डर रिलेशन. दैट मीन्स अ सेट विथ अ पार्शियल ऑर्डर इज नोन एज अ पोसेट. एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ योर पार्शियल ऑर्डर? पार्शियल ऑर्डर मीन्स इट इज रिफ्लेक्सिव, एंटीसिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव. एग्जाम्पल्स ऑफ पार्शियल ऑर्डर रिलेशन इज वी टेक ए टू बी द सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स, R is a relation. Okay, I will not write like this. This may create a confusion. I'll write X is related to Y if and only if X is less than or equal to Y. This is what is a relation. So set of positive integers is a partially ordered set with the relation of less than or equal to. ठीक है, एंड अनदर एग्जाम्पल यू कैन टेक इज द सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स, रिलेशन ऑफ डिविजिबिलिटी. ओके, रिलेशन ऑफ डिविजिबिलिटी, सो ए रिलेटेड टू बी इफ एंड ओनली इफ ए डिवाइड्स बी. अगेन दिस इज अ पार्शियल ऑर्डर रिलेशन. गेटिंग पार्शियल ऑर्डर रिलेशन इज नॉट एन इजी टास्क. Okay, getting the partial order relation, uska example find out karna is not an easy task. So there are gin chun ke do char examples hai jo hum log visualize kar sakte hai. Usme se ek ye hai less than or equal to ka relation, ek divisibility ka relation aur ek jo hai wo apna subset wala relation. So these three are the simplest examples of a partial order relation. ठीक है, सो दिस कंप्लीट्स दिस पार्ट ऑफ यूनिट 4. तो ये अपना फर्स्ट पार्ट हो गया. नाउ वी विल स्टार्ट विद द सेकेंड पार्ट. सेकेंड पार्ट इज वी विल डिस्कस अबाउट द ग्राफ्स. ग्राफ्स में इट विल बी सिमिलर टू योर डायरेक्टेड ग्राफ, बट डायरेक्टेड ग्राफ में व्हाट वाज द इंपॉर्टेंट थिंग? Directed graph में the important thing was the direction was playing a very important role. Graph में direction will not be important. Direction will not be important means कि we will have a bi-directional thing. Okay, we will have a bi-directional thing. So like directional graph में what is an edge? Directional graph में what is an edge? Edge is basically an arrow. Right? Arrow, so your screen stopped sharing. नहीं, हाँ वो मैंने बंद किया, फिर नया फाइल शेयर किया मैंने. Okay sir. अभी चेक करो, अभी दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है. हाँ, इसके लिए मैं वो रिवाइज कर रहा था, जब तक मैं वो फाइल को शेयर कर रहा था, इसके लिए मैं रिवाइज कर रहा था. So I was asking, directed graph में what is an edge? Edge is nothing but an arrow. Why arrow? Arrow because वहां पे डायरेक्शन वॉज इंपॉर्टेंट. वी हैव एन एज फ्रॉम ए टू बी. वेन वी से फ्रॉम ए टू बी मीन्स वहां पे एक डायरेक्शन आ जाता है, ए से बी पे जाना है. ओके, वेरेज अभी जो ग्राफ हम लोग ग्राफ थियरी डिस्कस करेगा, इन दैट केस डायरेक्शन एवरीथिंग विल बी बाय डायरेक्शनल. तो यहाँ पे अपना टर्मिनोलॉजी क्या होगा? वी हैव एन एज बिटवीन ए एंड बी. ओके, डायरेक्टेड ग्राफ में टर्मिनोलॉजी क्या था? एज फ्रॉम ए टू बी. यहां पर टर्मिनोलॉजी क्या होगा? एज बिटवीन ए एंड बी. तो आई होप यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस फ्रॉम ए टू बी. फ्रॉम ए टू बी मीन्स वो वहां पे एक डायरेक्शन पॉइंट आउट कर रहा है कि मेरे को पॉइंट ए से पॉइंट बी पे जाना है. एंड वेन वी से एज बिटवीन ए एंड बी, ओके, एज बिटवीन ए एंड बी, दैट मीन्स आई कैन ट्रेवल फ्रॉम ए टू बी
एज वेल एज आई कैन ट्रेवल फ्रॉम बी टू ए फ्रीली, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है. जैसा अपना टू वे लेन होता है, ओके, जो टू वे लेन होता है दैट इज व्हाट इज योर बिटवीन, एंड वन वे लेन होगा दैट विल बी फ्रॉम. ठीक है, यू कैन वेरी वेल एक्सपीरियंस दिस. वन वे का जो रूट होता है अपना नॉर्मल, तुम लोग जो एरिया में रहता है उधर भी तुम लोग को आजू बाजू में वन वे वाला मिल जाएगा रोड. So sometimes when you go out, you can just try to find out वो one way वाला road है और उसको observe करो कि वो वहाँ पे कुछ sign boards वगैरह कैसे लगा हुआ है करके. I hope you would have definitely seen that, but still. Okay, so now we start with graphs. Graphs means basically graph theory. See, we have a limited part of graph theory with our syllabus. इसको इतना ही नहीं है, इसमें बहुत सारा है. So if you are interested, it's an easy topic. So you can refer the books and you can study more things related to this. Another important thing, different books represent the things in a different manner, especially for this topic. I am telling about this topic. So तुम लोग जो एक पर्टिकुलर बुक रेफर कर रहे हो उसको पकड़ के चलो, ठीक है, क्योंकि मीनिंग सेम होगा. सी, आई एम नॉट टेलिंग के डिफरेंट रेफरेंस बुक्स विल हैव डिफरेंट कंटेंट, मीनिंग वुड बी सेम, बट उसका जो रिप्रेजेंटेशन का टाइप है, जो टर्मिनोलॉजीज वो लोग यूज करेगा, इट मे वेरी. ओके, इट मे वेरी फ्रॉम ऑथर टू ऑथर, सो दैट यू हैव टू टेक केयर. तो सर समझने में इशू होगा कि एग्जाम में लिखेंगे तो सर कम मार्क्स मिलेंगे? समझने में इशू नहीं होगा, इसके लिए मैं बोल रहा हूँ. एट द इनिशियल स्टेज, जब बिगनिंग में है, तभी एक चीज को तुम लोग रेफरेंस पॉइंट पकड़ के चलो. सर व्हाट आई एम आस्किंग इज ना कि समझो, अगर आपने दो तीन बुक्स डाले हो ना, तो फिर अगर एक टॉपिक कोई एक बुक का अच्छा रहेगा, मतलब सिंपल एंड इजी रहेगा, और वो मैंने उससे देखा, और दूसरा टॉपिक कोई दूसरे बुक का अच्छा रहेगा, तो ऐसे दोनों का अलग अलग रहेगा, चलेगा क्या? हाँ हाँ चलेगा, चलेगा, दौड़ेगा. ओके सर, थैंक यू सर. उसमें कुछ भी इश्यू नहीं है, ठीक है? हाँ सर. So we start with the basic definition. One more thing. See, means अभी ये थोड़ा out of the context है, but then also you would have heard NPTEL, right? तुम्हारा college में भी group में भी message आया था. स्वयं NPTEL का. तो अगर तुम लोग को ये topic में interest आता है, okay? After this gets over, what you can do is वो स्वयं NPTEL में there are some courses related to graph theory. In fact, there are courses related to discrete maths. So you can go through the content, not in this semester, after this sem gets over. Wo swayam NPTEL wala to every semester mein repeat hote rehte hai. So it is not an issue. So what you can do is, jo discrete maths ka course hai, so you can, once your sem one gets over, you can do that as an additional course. So then what will happen? कि तुम लोग को तुम्हारा इसमें एक फेदर ऐड हो जाएगा, बिकॉज ऑब्वियसली दैट स्वयं NPTEL विल हैज अ डिफरेंट वेटेज. तो दैट सर्टिफिकेट विल ऐड एन एडिशनल फेदर इन योर रिज्यूम. एंड द बेटर पार्ट इज के वो जो कोर्स है उसमें से हाफ ऑफ द थिंग्स तो वी आर डूइंग इन दिस सेमिस्टर. ओके, तो तुम लोग को इतना डिफिकल्ट नहीं जाएगा वो डिस्क्रीट मैथ्स का जो कोर्स है. सो यू कैन गो थ्रू दैट वंस दिस सेमेस्टर गेट्स ओवर. हाँ, एंड ओनली आई विल टेल दोस हु आर गेटिंग इंटरेस्ट इन दिस, वही वो उसके लिए रजिस्टर करो और एग्जाम दे दो. खाली रजिस्टर करके छोड़ मत दो. फॉर एग्जाम देर इज अ फीस ऑफ समथिंग 1000 और 1100, आई डोंट नो एग्जैक्टली वॉट इट इज. यू कैन चेक विद द कंसर्न पर्सन, और तुम लोग वो वेबसाइट पे भी जाके चेक कर सकते हैं. बट इट इज वर्थ अपियरिंग फॉर द एग्जाम, क्योंकि उसके दो बेनिफिट है. मोर देन 50% ऑफ द कंटेंट तुम्हारा ऑलरेडी हो गया है,
तो जब तुम वो कोर्स करेगा तो यू विल हैव टू जस्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन द 50% विच इज नॉट बीन डेल्ट इन दिस सेमिस्टर. ओके, तो थोड़े में एक पूरा कोर्स हो जाएगा एंड दैट विल बी अ गुड थिंग फॉर यू. बट यू हैव टू व्हाट यू कैन से, यू हैव टू बैलेंस द थिंग्स, क्योंकि सी एट प्रेजेंट तुम लोग को 5 papers है राइट ये सेमिस्टर में. यस सर. तो नेक्स्ट सेमिस्टर में भी तुम लोग को 5 papers होगा, और अगर तुम लोग ये स्वयं NPTEL का एडिशनल कोर्स कर रहे हो तो 6 papers हो जाएगा बेसिकली. तो यू थिंक ऑन एन इंडिविजुअल बेसिस कि मैं वो 6 papers का लोड पकड़ सकता है कि नहीं पकड़ सकता है. अगर तुम लोग को अंदर से कॉन्फिडेंस आ रहा है कि हो जाएगा मैनेज, तो ही करो. खुद के ऊपर एडिशनल स्ट्रेस डाल के मत करो, ठीक है. एंड इट शुड नॉट हैपन कि वो स्वयं NPTEL के कोर्स के पीछे भाग रहे हो तो तुम्हारे जो 5 regular कोर्स है उसका ग्रेड पे अफेक्ट हो जाए करके. वो भी तुम लोग को टेक केयर करना है. तो डू इट ओनली इफ इट इज मैनेजेबल बाय यू, ठीक है. एंड उसमें मेरे को तो कुछ भी नहीं है, इट इज प्योरली फॉर योर बेनिफिट. दोस आर इंटरेस्टेड, दोस हु थिंक कैन मैनेज, यू कैन ट्राई दैट. उसमें कुछ लॉस जैसा कुछ भी नहीं है. बाकी तुमको जो इंफॉर्मेशन चाहिए यू कैन गेट इट फ्रॉम योर कॉलेज कंसर्न पर्सन, जो भी वो स्वयं NPTEL का जो भी कंसर्न टीचर है उससे तुम लोग बात करके, या कोई स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव होगा उसके साथ तुम लोग डिस्कस करके यू कैन टेक अ कॉल. ओके सर. ओके फाइन. सो वी स्टार्ट विद ग्राफ थियरी. सो फर्स्ट व्हाट इज अ ग्राफ? अ ग्राफ जी consists of a finite set V of vertices, a finite set E of edges, and a function F which assigns to edge a subset VW of vertices. That means what things we have, a graph ka component kya hota hai? There will be 3 components. Ek component hoga tumhara set of vertices, ek component hoga tumhara set of edges. सॉरी, 2 components होगा, सेट ऑफ वर्टाइसेस, सेट ऑफ एजेस. एंड व्हाट इज दिस सेस? फंक्शन व्हिच असाइंस टू एज अ सबसेट VW. दैट मींस सपोज इफ यू हैव एन एज बिटवीन वर्टेक्स ए एंड बी, तो वो तुम लोग वो एफ से रिप्रेजेंट कर सकते हैं. ओके, सो अगेन आई रिपीट, अगर इसको डायरेक्टेड ग्राफ के साथ कंपेयर किया, सिर्फ डायरेक्टेड ग्राफ में भी वी हैड 2 components, एक सेट ऑफ वर्टाइसेस था और एक सेट ऑफ एजेस था. यहाँ पे भी सेम चीज है, सेट ऑफ वर्टाइसेस है, सेट ऑफ एजेस है, बट यहाँ पे डिफरेंस क्या है? मेजर डिफरेंस इज फॉर योर एज. वहां पे डायरेक्टेड ग्राफ में एज क्या था? वी यूज द टर्मिनोलॉजी दैट देयर इज एन एज फ्रॉम वर्टेक्स ए टू वर्टेक्स बी. और यहाँ पे क्या टर्मिनोलॉजी होगा? देयर इज एन एज बिटवीन वर्टेक्स ए एंड वर्टेक्स बी, ठीक है. देर इज एन एज बिटवीन वर्टेक्स ए एंड वर्टेक्स बी, ये टर्मिनोलॉजी में चेंज होगा एंड दैट मेक्स अ वेरी मेजर चेंज. तो नेक्स्ट इज इफ एफ ऑफ ई इज से द सेट वी डब्ल्यू, दैट मीन्स वी से ई इज एन एज बिटवीन वर्टेक्स बी एंड वर्टेक्स डब्ल्यू. E is an edge between vertex V and vertex W. The vertices V and W are known as the endpoints of E. Vertices V and W are known as the endpoints of the edge E. Okay? So if you have an edge, say E between vertex V and W, then vertex V and W will be known as the end point of the vertices. यहाँ पे दोनों भी end point है और दोनों भी starting point है, क्योंकि bi-directional है. Okay, directed graph के जैसा direction नहीं है. कि if we say A is an edge from A to B, from A to B बोला तो what would be the starting point? If we have an edge from vertex A to vertex B, तो स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा?
ए एंडिंग पॉइंट क्या होगा बी तो वहां पे डायरेक्शन इंपॉर्टेंट था इसके लिए स्टार्टिंग पॉइंट एंडिंग पॉइंट प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे द टर्मिनोलॉजी इज एज बिटवीन वर्टेक्स वी एंड डब्ल्यू तो तुम वी से डब्ल्यू पे भी ट्रैवल करो या डब्ल्यू से वी पे भी ट्रैवल करो बोथ थिंग्स आर अलाउड ओके सी हाँ अभी अभी रीच जस्ट नाउ मेरे को एक एग्जांपल क्लिक हुआ ये डायरेक्शनल ग्राफ एंड ग्राफ का नाउ यू आर इन फर्स्ट ईयर राइट तो एक्सेप्ट दिस लास्ट टू इयर्स उसके पहले कभी ना कभी तो तुम लोग ने ट्रेन में ट्रैवल किया रहेगा यस सर राइट तुम लोग जब ट्रेन का टिकट निकालते हो तो यू वुड बी अवेयर कि तुम लोग को दो टाइप का टिकट मिलता है एक सिंगल जर्नी मिलता है और एक रिटर्न जर्नी मिलता है राइट सुना है कभी मींस हैव यू ऑब्जर्व दैट सिंगल जर्नी का टिकट एंड रिटर्न जर्नी यस सर ओके कैन एनीवन टेल मी कि दोनों में क्या डिफरेंस है इनफैक्ट जब हम लोग काउंटर पे जाते हैं तभी भी हम लोग बोलते हैं कि हाँ मेरे को थाना से साइन का सिंगल जर्नी दे दो थाना से साइन रिटर्न दे दो दिस इज द टर्मिनोलॉजी विच वी यूज एज अ कॉमन मैन तो कैन एनीवन टेल मी कि क्या डिफरेंस है दोनों में सर सिंगल वन एट अ टाइम ओके अतर यू टेल फर्स्ट देन आई विल गो टू हिमाक्षी सर वो सिंगल में खाली जा सकते हैं रिटर्न में जाके आ सकते हैं वो एक्चुअली टिकट काउंटर पे सर वो बहुत भीड़ हो जाती थी ना और मतलब पब्लिक का भी ज़्यादा टाइम जाता था तो इसके लिए उन लोग ने वो स्ट्रेटेजी निकाले थे कि आने जाने का एक टाइम पे निकालेंगे तो अगर जिसको आना रहेगा सेम डे पे तो फिर भीड़ कम होएगा और पब्लिक का भी टाइम बचेगा ओके हिमाची व्हाट यू आर टेलिंग वन वे और टू वे मतलब एक में डायरेक्शन दिया है दूसरे में मतलब कैसे भी ट्रैवल कर सकते हैं ए टू बी बी और बी टू बी है वैसे कंसीडर किया तो राइट राइट सो दिस इज व्हाट इज अ परफेक्ट एग्जांपल से फॉर एग्जांपल मैं थाना से साइन का सिंगल जर्नी का टिकट निकालता हूँ तो आई कैन ओनली ट्रैवल इन द डायरेक्शन ऑफ थाना टू साइन मैं साइन से वो टिकट में वापिस नहीं आ सकता हूँ राइट मतलब ये क्या हो गया ये मेरा डायरेक्शनल हो गया सिंगल जर्नी टिकट इज ऑलवेज अ डायरेक्शनल थिंग थाने टू साइन मतलब थाना से साइन ही जा सकता हूँ मैं वो टिकट पे साइन से थाना नहीं आ सकता बट इफ आई हैव अ रिटर्न टिकट एज बोथ ऑफ देम सेड तो उसमें क्या हो रिटर्न में क्या होता है मैं थाने से साइन भी चले जाऊं और सेम टिकट पे मैं साइन से थाना वापस भी आ जाऊं ओके तो अपना जो डायरेक्टेड ग्राफ है वो सिंगल जर्नी टिकट है और जो अभी हम लोग ग्राफ थियरी पढ़ रहे हैं वो अपना रिटर्न जर्नी है रिटर्न टिकट है ठीक है तो दिस इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन योर डायरेक्टेड ग्राफ एंड ग्राफ तो फॉर द एग्जांपल आई होप द थिंग्स आर मच मोर क्लियर नाउ यस सर इट इज ओके अनदर एग्जांपल तुम लोग हाईवेज पे अगर हाईवे पे कभी मार्क किया रहेगा तो हाईवेज पे भी तुम्हारा जो ये होता है वो डायरेक्शनल होता है मीन्स जो अलग अलग लेंस लेंस मीन्स अभी हाउ टू एक्सप्लेन देर आर यू यू कैन विजुअलाइज हाईवे पे ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे कभी ट्रैवल किया रहेगा सेम थाना टू या तो से भांडुप टू सायन तो यू वुड हैव एक्सपीरियंस कि जाने के लिए एक साइड से जाना है आने के लिए दूसरा साइड से आना है मैं सर्विस रोड की बात नहीं कर रहा हूँ मैं प्रॉपर हाईवे का जो लेन होता है उसकी बात कर रहा हूँ लाइक इफ अभी ये जो अपना ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे है यू वुड हैव कम अक्रॉस दिस ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे दैट इज बेसिकली अ सिक्स लेन हाईवे राइट कभी ना कभी तुम लोग ने एक्सपीरियंस किया रहेगा वो सिक्स लेन हाईवे है उसमें थ्री लेन्स मेरे को थाना से साइन जाने के लिए यूज होता है और बाकी का तीन लेन मेरे को साइन से थाना आने के लिए यूज होता है और उसमें मैं ये नहीं कर सकता हूं मतलब जो मेरे को लेफ्ट साइड का जो तीन लेन है अगर लेफ्ट साइड का तीन लेन मेरे को थाना से साइन जाने के लिए है तो मैं वो वाले लेन से उल्टा नहीं आ सकता है एंड वाइस वर्सा तो वो भी एग्जांपल्स है तुम्हारा डायरेक्ट
स्टेट ग्राफ और ग्राफ से को कंपेयर करने के लिए, बट आई थिंक वो हाईवे वाले एग्जाम्पल से बेटर वो ट्रेन का टिकट का एग्जाम्पल था. ओके, तो द फर्स्ट सिंपल एग्जाम्पल ऑफ द ग्राफ, वी हैव सेट वी ऑफ वर्टाइसेस 1, 2, 3, 4, ई इज द सेट ऑफ एजेस, 5 एजेस है यहाँ पे अपने पास, E1, E2, E3, E4 एंड E5. तो मेरे वर्टाइसेस कितने हैं? 4. मेरे एजेस कितने हैं? 5. एंड हाउ द ग्राफ इज गिवन, वो एग्जांपल में दिया हुआ है. इनफैक्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है व्हाट इज एफ ऑफ E1? एफ ऑफ E1 इज सेम एज एफ ऑफ E5 विच इज द सेट 1, 2. ठीक है, एफ ऑफ E1 इज एफ ऑफ E5 which is the set 1, 2. What does this mean? This means E1 and E5. This means E1 and E5 are the edges between vertex 1 and 2. Okay, E1 and E5 are the edges between vertex 1 and 2. F of E2. F of E2 is the set 4, 3. That means E2 is an edge between vertex 4 and 3. Okay. F of E2 is a set 4, 3, that means E2 is an edge between vertex 3 and 4. F of E3 is the set 1, 3, that means E3 is an edge between 1 and 3. F of E4 is set 2, 4, that means E4 is an edge between 2 and 4. ठीक है, तो दिस इज व्हाट इज द इंफॉर्मेशन विच इज गिवन. उसका जो ग्राफ है इज ड्रॉन. आई होप यू कैन सी द ग्राफ प्रॉपरली. उसके एजेस को लेबल भी किया हुआ है. आर द लेबल्स विजिबल? एज के ऊपर देखो E1, E2, E3 लिखा हुआ है. दैट इज बेसिकली द लेबल ऑफ योर एज. तो E1 इज एन एज बिटवीन 1 and 2. E5 is an edge between 1 and 2. E2 is an edge between 4 and 3. E3 is an edge between 1 and 3. E4 is an edge between 2 and 4. I think that labeling is not so clear, maybe due to the color which has been used. और यू जस्ट चेक आउट, क्लियरली दिख रहा है लेबल्स? वर्टाइसेस का लेबल्स तो क्लियर है, एज का लेबल्स एक बार चेक करो. वो अरे एज के ऊपर एक लेबल लिखा हुआ है E1, E2, E3, E4 एंड E5. तो E1 एंड E5 आर द एजेस बिटवीन वर्टेक्स 1 एंड 2. E2 इज एन एज बिटवीन वर्टेक्स 3 and 4. See, now I am reading E2 is an edge between vertex 3 and 4. If you say E2 is an edge between vertex 4 and 3, so it is correct. It is one and the same thing. Because here there is no direction. So between 3 and 4 bolo, or between 4 and 3 bolo, it will be one and the same thing. E3 is an edge between vertex 1 and 3. And E4 is an edge between vertex 2 and 4. Okay. So this is what is the diagram for the given example. So I hope this diagram is clear. Aur yahan pe jo edge hai, you can say it is nothing but a line segment. Jo tum log ne school days mein padha tha, line segment aur ray mein jo difference hota hai. वही डिफरेंस अपना डायरेक्ट ग्राफ और ग्राफ में है. यहाँ पे ग्राफ में जो एजेस है, ग्राफ में जो एजेस है दे आर माय लाइन सेगमेंट्स, और डायरेक्टेड ग्राफ में जो एजेस है दे आर माय रेज़.
एरो बोलो या रे बोलो, इट इज वन एंड द सेम थिंग. सर ये कौन सा ग्राफ है बोले? ये जो अभी है स्क्रीन पे, दैट इज अ ग्राफ. इट इज बेसिकली एन अनडायरेक्टेड ग्राफ. ओके सर. बट हम लोग उसको अनडायरेक्टेड नहीं बोलते, हम उसको खाली ग्राफ बोलते हैं. ग्राफ बोला तो इट इज अज्यूम्ड कि इट इज अनडायरेक्टेड, और डायरेक्टेड रहेगा तो वी से कि इट इज अ डायरेक्शनल डायरेक्टेड ग्राफ. ठीक है. ओके सर. यस. नाउ विद दिस डायग्राम वी विल डिस्कस सम ऑफ द डेफिनेशंस, लाइक से डिग्री ऑफ अ वर्टेक्स. डिग्री ऑफ अ वर्टेक्स थी वहां पे डायरेक्टेड ग्राफ में क्या था, इन डिग्री एंड आउट डिग्री था, राइट? क्योंकि वहां पे एजेस वर्टेक्स की तरफ आ रहा था और एजेस वर्टेक्स से बाहर जा रहा था. बट यहाँ पे वी विल हैव एन एज बिटवीन वर्टेक्स वी एंड डब्ल्यू. तो डिग्री में इन डिग्री आउट डिग्री का कॉन्सेप्ट नहीं होगा, इट विल बी जस्ट द डिग्री. तो व्हाट विल बी माय डिग्री ऑफ द वर्टेक्स विल बी नंबर ऑफ एजेस हैविंग दैट वर्टेक्स एज एन एंड पॉइंट. ओके. डिग्री ऑफ अ वर्टेक्स विल बी द नंबर ऑफ एजेस हैविंग दैट वर्टेक्स एज एन एंड पॉइंट. ओके. सो फॉर एग्जांपल ये देखो, ये जो ग्राफ है E1 is an edge between vertex 1 and 2. E5 is an edge between vertex 1 and 2. E3 is an edge between vertex 1 and 3. So, kitna edges ka endpoint is vertex 1? Kitna edges ka endpoint is vertex 1? 3. Right? 8 edge between 1 and 3 ka. एक एज बिटवीन 1 एंड 2 का और एक एज बिटवीन 1 एंड 2 का. सो इट इज दो एजेस बिटवीन 1 एंड 2 एंड एक एज बिटवीन 1 एंड 3. तो इन दिस डायग्राम डिग्री ऑफ वर्टेक्स 1 इज 3. ओके. डिग्री ऑफ वर्टेक्स 1 इज 3. कैन यू टेल मी व्हाट इज डिग्री ऑफ वर्टेक्स 4? 2 sir. 2. Very good. Degree of vertex 2? 3 sir. 3. Very good. This definitions may also play an important role for your multiple choice questions. Okay. Next is a loop. What is basically a loop? Loop is an edge from vertex to itself. Okay, loop is an edge from vertex to itself. Degree of a loop will be 2. Okay, degree of a loop will always be 2. So, koi edge, koi vertex ke upar loop hai. Loop matlab an edge from vertex A to itself, and it will always correspond to the degree as 2. See, like directed graph mein hum log ne dekha na. वन रिलेटेड टू वन, तो वन से वन पे एरो जा रहा है, तो वही ग्राफ में इट इज बेसिकली नोन एज अ लूप. इट्स एन एज फ्रॉम द वर्टेक्स टू इटसेल्फ. लूप विल ऑलवेज करस्पॉन्ड टू द डिग्री 2. ओके. लूप विल ऑलवेज करस्पॉन्ड टू द डिग्री 2. वर्टेक्स विद द डिग्री 0 इज नोन एज एन आइसोलेटेड वर्टेक्स. Vertex with degree 0 is known as an isolated vertex. A pair of vertices that determine an edge are called adjacent vertices. Okay, a pair of vertices that determine an edge are called adjacent vertices. So, for example, agar ye graph mein dekhega, so you can see there is an edge between vertex 1 and 3. So 1 and 3 are known as adjacent vertices. Sir, thoda upar lo na screenshot karna.
ये क्वेश्चन देखना है सर, वो स्टेटमेंट था ना जहाँ पे लिखा था लूप इज एन एज वाला। हाँ वो आ रहे हैं हम लोग। हाँ ठीक है, ये स्क्रीनशॉट लेने तो ले लो। हाँ डन सर। हाँ तो सी यू हैव एन एज बिटवीन वर्टेक्स 1 and 3, तो 1 and 3 आर नोन एज एडजेसेंट वर्टाइसेस। इन द सेम डायग्राम यू डोंट हैव एन एज बिटवीन 1 and 4। Okay, you don't have an edge between 1 and 4. So 1 and 4 are not adjacent vertices. Okay, 1 and 4 are not adjacent vertices. 1 is adjacent to 3, 1 is adjacent to 2. Again, 2 is adjacent to 1 and 2 is adjacent to 4. 2 is not adjacent to 3. ठीक है, 2 इज नॉट एडजेसेंट टू 3। इन द सेम डायग्राम यू कैन सी के यू हैव एन एज E1 बिटवीन वर्टेक्स 1 and 2, यू हैव एन एज E5 बिटवीन वर्टेक्स 1 and 2, बट ये दोनों एजेस में से कोई भी लूप नहीं है। ठीक है, अमॉन्ग E1 एंड E5 दोनों में से कोई भी लूप नहीं है, क्योंकि लूप मीन्स इट्स एन एज फ्रॉम द वर्टेक्स टू इटसेल्फ। ठीक है, आई कम टू द अनदर डायग्राम। दिस इज फिगर 2, सेकेंड एग्जाम्पल। दिस इज बेसिकली एन एग्जाम्पल ऑन 4 वर्टाइसेस। यहां पे कैन यू से कौन सा मेरा आइसोलेटेड वर्टेक्स है? आइसोलेटेड वर्टेक्स इन द सेकेंड डायग्राम इज वर्टेक्स ई। ओके, आइसोलेटेड वर्टेक्स इज वर्टेक्स ई, क्योंकि वर्टेक्स ई का डिग्री इज 0। ठीक है, वर्टेक्स ई का डिग्री इज 0। Then you can see कि there is a loop on vertex A. Vertex A पे वो circle जैसा दिख रहा है, that is basically a loop. ठीक है, vertex A पे there is a loop. These two things are clear. E is an isolated vertex. You have a loop on vertex A. ठीक है, सो इन द सेकेंड डायग्राम, सेकेंड एग्जाम्पल में वर्टेक्स ई का डिग्री तो 0 है। वी हैव सीन कि वो दैट इज व्हाई इट इज नोन एज एन आइसोलेटेड वर्टेक्स। वर्टेक्स सी का डिग्री कितना है? वर्टेक्स सी का डिग्री कितना है? 2। वर्टेक्स बी 2। वर्टेक्स ए 2। वर्टेक्स ए का डिग्री 2 नहीं है, वर्टेक्स ए का डिग्री इज 4। यस सर। एंड हाउ इट इज 4? सी, वर्टेक्स ए से एक एज तुम्हारा बी के लिए है, एक एज तुम्हारा सी के लिए। That means vertex A is end point of these two edges. In addition to that, you have a loop at vertex A. Okay, you have a loop at vertex A. So loop ka degree is 2 and wo baki ka 2 edge. So uske liye uska degree ho gaya 4. Okay, vertex A ka degree is 4. C ka degree is 2. B का डिग्री इज 2 एंड E का डिग्री इज 0, बिकॉज E इज एन आइसोलेटेड वर्टेक्स। दिस मच इज क्लियर? ओके, दिस इज व्हाट वी हैड रिटन, देयर इज अ लूप एट वर्टेक्स A। ओके, नाउ वी विल डिस्कस द डेफिनेशन ऑफ अ पाथ।
path in a graph is a sequence of vertices denoted by pi. You can write it as pi 1, pi 2, whatever you want. वो एक स्टैंडर्ड नोटेशन है. ओके, सो पाथ इन अ ग्राफ इज अ सीक्वेंस ऑफ वर्टाइसेस, सीक्वेंस ऑफ वर्टाइसेस v1, v2, v3, vk, सच दैट ईच वर्टेक्स इज एडजेसेंट टू द नेक्स्ट वर्टेक्स एंड नो एज इज सिलेक्टेड मोर देन वंस. ठीक है, सो सी एंड दिस इज व्हाट आई वाज टेलिंग. जो अभी बिगिनिंग में मैंने बोला कि डिफरेंट बुक्स आर यूजिंग डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज, स्पेशली ये जो पाथ का डेफिनेशन है उसमें वो लोग थोड़ा थोड़ा वेरिएशंस यूज कर रहे हैं, तो उसके लिए थोड़ा केयरफुल रहो. अलग अलग बुक्स अगर रिफर कर रहे हो तो व्हाट इज अ पाथ? Path is a sequence of vertices, each adjacent to the next. What is the meaning of each adjacent to the next? V1 is adjacent to V2, V2 is adjacent to V3. That means there is an edge between V1 and V2. There is an edge between V2 and V3. ठीक है? Hello sir. Yes. सर, आप कौन सा बुक रिफर एंड प्रिफर करते हो? मैंने कौन सा बुक तुम लोग को भेजा था उसमें से? नहीं सर, ये भी पढ़ाने के लिए. हाँ, आप कौन सा करते हो? ये आई थिंक कॉलमन का बुक का है. आई थिंक कॉलमन का जो पीडीएफ भेजा था उसमें से है. ओके सर, मतलब सर आपका सब वही बुक में, पर्टिकुलर बुक में से रहता है कि डिफरेंट बुक से रहता है? मेरा ग्राफ थ्योरी का मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर फ्रॉम कॉलमन का बुक. ओके सर. ओके, सो पाथ इन अ ग्राफ इज अ सीक्वेंस ऑफ वर्टाइसेस v1 v2 v3 vk सच दैट ईच इज एडजेसेंट टू द नेक्स्ट. दैट मींस V1 is connected to V2, V2 is connected to V3 by an edge such that no edge is selected more than once. मतलब एक edge को तुमने अगर select कर लिया एक बार तो उसको second time तुम लोग select नहीं कर सकते. That is what it means. Diagram 2 में we had taken an example of a path ABC. ABC is an example of a path because you can see A is adjacent to B, B is adjacent to C. ठीक है? This example of this path, what you can take is suppose if you are staying at Thane, I am giving again the example of Thane sign ka example de raha hu. Because that is one of the common route जिससे most of you would be familiar. So suppose if you stay at Thane, so Thane to Sion तुम लोग अगर train से travel कर रहे हो, okay? Thane to Sion तुम लोग train से travel कर रहे हो, slow train obviously. Fast train तो Sion पे रुकता नहीं है, so no point in talking about the fast train. Slow train. थाना से साइन तुम लोग ट्रेन से ट्रेवल कर रहे हो तो तुम्हारा जो V1 है दैट इज द स्टार्टिंग पॉइंट, वो हो गया तुम्हारा थाने स्टेशन. VK जो है तुम्हारा एंडिंग पॉइंट, दैट इज योर साइन स्टेशन. ठीक है, और जो जो स्टेशन पे ट्रेन रुकता है दैट इज थाने और साइन के बीच में जो जो स्टेशन आता है वो तुम्हारा इन बिटवीन वर्टाइसेस हो गया V2, V3, V4, V5 एंड सो ऑन. ओके, तो यू कैन से थाना के बाद ट्रेन रुकता है मुलुंड पे, मुलुंड के बाद नाहूर पे, नाहूर के बाद भांडू. तो यू कैन से थाने इज एडजेसेंट टू मुलुंड, मुलुंड इज एडजेसेंट टू नाहूर, नाहूर इज एडजेसेंट टू भांडू एंड सो ऑन. फिर कांजुरमार, विक्रोली, घाटकोपर, विद्याविहार, कुर्ला एंड साइन. ठीक है,
तो ये एक एग्जांपल हो गया पाथ का. सो दैट इज व्हाट इज अ पाथ फ्रॉम थाने टू सायन. आई एम ओनली टॉकिंग अबाउट स्टेशन टू स्टेशन. ठीक है. देन व्हाट यू कैन टेक इज, नाउ यू कैन टेक वन मोर एग्जांपल ऑफ सेम ट्रेन्स. अगेन यू वुड बी थिंकिंग कि सर ज्यादा ट्रेन के एग्जांपल क्यों दे रहे हैं. उसका दो रीजन है. आई ऑफनली ट्रैवल, ऑफनली मतलब एवरीडे आई ट्रैवल बाय ट्रेन. And second thing, that is what is termed as the lifeline of Mumbai. So everyone is aware about the local trains or the stations hai uske baare mein. So that becomes easy to understand. Now again you can take an example of the same train jahan pe tum log Thane se Dadar travel kar rahe in a fast train. Sir, isse acha aap map hi dikha do na. मैप दिखाने के लिए मेरे को मैप डाउनलोड करना पड़ेगा नेट से. वो मैंने भी सोचा नहीं था मैप के बारे में, तो मैंने भी वो किया नहीं है कभी. बट नाउ यू से तो आई कैन थिंक ओवर दैट. मींस नेक्स्ट टाइम आई विल ट्राई टू डाउनलोड दैट एंड कीप. अच्छा, दैट मींस काजोल यू डोंट ट्रैवल बाय ट्रेन मोस्ट ऑफनली, राइट? Sir, I travel but two only station far away, Sion. Sorry, two station, four, na? four. Acha, where, what is your first station you said? I live in Kanjurmarg. Acha, Kanjurmarg se Sion, fine. Haan, but then you would be aware about Thane, Mulund and this Nahur, Bandu. Haan sir, map dekh ke pata chal raha hai. अच्छा ओके, वन मोर थिंग व्हाट यू कैन डू. तुम लोग के पास मोबाइल में एम इंडिकेटर का ऐप है क्या? हाँ, यस. हाँ, तो एम इंडिकेटर का ऐप में भी तुम लोग को पता चलेगा. तो मैप डाउनलोड करने से बेटर है वो एम इंडिकेटर का ऐप तुम लोग ओपन करो. ओके, अगर नहीं है तो कुछ नहीं, जिसके पास है वो ओपन करो. वहां पे जो लोकल है उसको सिलेक्ट करो. ओके, और तुम लोग जहां पे रहता है वो स्टेशन को सिलेक्ट करो. अभी एक जितने भी स्टूडेंट है सब लोग के लिए अलग अलग एग्जांपल हो जाएगा. ओके, तुम लोग जहां पे रहता है लाइक काजोल स्टेशन कंजूरमार्ग, फिर मैं मुलुंड में है तो आई सिलेक्ट मुलुंड. ओके, वो अपना अपना स्टेशन सिलेक्ट करो. डायरेक्शन टुवर्ड्स सीएसटी का सिलेक्ट करो. हाँ, अगर तुम लोग वो साइड रहता है दादर परेल वो साइड रह रहे हैं तो तुम लोग को ये साइड का डायरेक्शन सिलेक्ट करना है. फिर कोई भी एक स्लो ट्रेन का ओपन करो तो तुमको वहां पे सब स्टेशन के नाम आ जाएंगे बीच में. ओके, तो ये अपना एग्जांपल हो गया पाथ का. सो पाथ स्टार्टिंग फ्रॉम योर स्टेशन टिल साइन, स्लो ट्रेन का बात कर रहा हूं मैं. सो वी हैड कंसिडर द एग्जांपल ऑफ थाने टू सायन. तो थाने के बाद ट्रेन रुकता है मुलुंड पे, मुलुंड के बाद रुकता है नाहूर पे एंड सो ऑन. तो दिस थाने इज एडजेसेंट टू मुलुंड, मुलुंड इज एडजेसेंट टू नाहूर, नाहूर इज एडजेसेंट टू भांडुप एंड सो ऑन. ठीक है, ये एक एग्जांपल हो गया. दूसरा एग्जांपल के लिए तुम लोग एक फास्ट ट्रेन ले लो वो एम इंडिकेटर में. I will take an example of a fast train from Thane to Dadar. तो मेरा जो starting point है वो थाना है, ending point है वो दादर है. अभी जो fast train है you would be aware कि fast train सब stations पे नहीं रुकता है, वो particular stations पे ही रुकता है. Like if my fast train has an halt at Mulund, Ghatkopar, कुर्ला एंड दादर. ओके, मुलुंड, घाटकोपर, कुर्ला एंड दादर. तो दादर तो मेरा एंडिंग पॉइंट हो गया. सो थाना से मुलुंड रुका, मुलुंड से घाटकोपर रुका. स्लो ट्रेन में बीच में बहुत सारा स्टेशन है बट फास्ट में डायरेक्ट मुलुंड से घाटकोपर आ गया. तो इन दिस केस व्हाट यू कैन से, मुलुंड इज एडजेसेंट टू घाटकोपर. फिर ये फास्ट ट्रेन का एग्जाम्पल में मुलुंड विल नॉट बी एडजेसेंट टू भांडुप. ओके, क्योंकि मुलुंड के बाद भांडुप पे रुका ही नहीं ट्रेन, ट्रेन रुका डायरेक्टली घाटकोपर पे. तो मुलुंड इज एडजेसेंट टू घाटकोपर, घाटकोपर इज एडजेसेंट टू कुर्ला,
एंड कुर्ला इज एडजेसेंट टू दादर. ठीक है, दिस इज व्हाट इज एन एग्जांपल ऑफ अ पाथ. बट द ओनली थिंग इंपॉर्टेंट हियर इज यू डोंट फॉरगेट दिस पार्ट कि नो एज इज सिलेक्टेड मोर देन वंस. ओके, एज को एक ही बार सिलेक्ट करना है, उससे ज्यादा तुम लोग सिलेक्ट नहीं कर सकते. नेक्स्ट इज एन एग्जांपल ऑफ अ सर्किट. सर्किट मींस इट्स अ पाथ विच बिगिंस एंड एंड्स विद द सेम वर्टेक्स. ठीक है, सर्किट मींस इट्स अ पाथ विच बिगिंस एंड एंड्स विद द सेम वर्टेक्स. मतलब अभी से तुम लोग घर से निकला कॉलेज जाने के लिए ट्रेन में. ओके, सो काजल इफ यू डोंट माइंड कैन आई कंसिडर योर एग्जाम्पल. यस सर. तो सी एज काजल सेड कि शी स्टेज इन कंजूमर, तो उसको कॉलेज जाना है डेली रूटीन. अज्यूमिंग कि तुम्हारा फिजिकल कॉलेज चालू हो गया है, तो शी विल स्टार्ट फ्रॉम हर होम. Under normal circumstances, I am telling, she will start from her home, she will come to Kanjurmarg station, she will catch a train, she will get down to Science station, Science station se she will go to college, she will attend the lectures. After completing the lectures, again she comes back to Science station, catches the train, comes back to Kanjurmarg station एंड रीचेस होम. तो इसमें क्या हो गया, उसका जर्नी उसका घर से चालू हुआ और उसका घर पे खत्म हुआ. ओके, सो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ अ सर्किट. इट्स अ पाथ विच बिगिंस एंड एंड्स एट द सेम वर्टेक्स. ओके, पाथ मीन्स इट्स अ सीक्वेंस ऑफ वर्टाइसेस वी वन वी टू वी थ्री सच दैट each vertex is adjacent to the next vertex and no edge is selected more than once. Circuit is a path which begins and ends at the same vertex. Okay, circuit is a path which begins and ends with the same vertex. Matlab starting point or ending point same hai. In addition to that, वो पाथ होना चाहिए. मतलब एक एज को दो बार सिलेक्ट नहीं कर सकता है. ओके, एक एज को दो बार सिलेक्ट नहीं कर सकता है. ठीक है, ओके. नेक्स्ट इज पैरेलल एजेस. टू और मोर. नाउ डोंट गेट कंफ्यूज बिटवीन पैरेलल एजेस एंड पैरेलल लाइंस. ठीक है, जो स्कूल डेज में पैरेलल लाइंस पढ़ता था उसका मीनिंग इज डिफरेंट. यहाँ पे जो पैरेलल एजेस है उसका मीनिंग इज डिफरेंट. पैरेलल एजेस क्या है, टू और मोर डिस्टिंक्ट एजेस विद सेम सेट ऑफ एंड पॉइंट्स. ओके, टू और मोर डिस्टिंक्ट एजेस विद सेम सेट ऑफ एंड पॉइंट्स. Like in this diagram which is seen, E1 and E5 are known as parallel edges. Okay, E1 and E5, they are known as parallel edges. Because E1 and E5 ka end points are same. Okay, E1 and E5 ka end points are same. So they are known as पैरेलल एजेस. ठीक है, अगेन आई रिपीट, बताओ ना, पैरेलल एजेस मींस टू और मोर डिस्टिंक्ट एजेस हैविंग सेम एंड पॉइंट्स. लाइक इन द डायग्राम यू कैन सी E1 का एंड पॉइंट्स क्या है, और E1 इज एन एज बिटवीन विच टू वर्टाइसेस. One and two. E5 is an edge between which two vertices? Same, no? E5 is also an edge between 1 and 2.
So in this diagram, E1 and E5 are edges between the same set of vertices 1 and 2. So that is why they are known as parallel edges. Again, I repeat, don't get confused between your parallel lines and parallel edges. Parallel edges means two distinct edges having same set of endpoints. Like in this example, E1 and E5 are parallel edges. Okay. This part is parallel edges is clear. Again, I repeat about the path. Path is the sequence of vertices V1, V2, V3, V4 such that V1 is adjacent to V2, V2 is adjacent to V3 and so on, and no edge is selected more than once. Ek edge ko do bar tum log select nahi kar sakta hai. Circuit is a path, matlab it has to be a path first of all, uske baad uska starting and ending point सेम होना चाहिए. सो इट इज नोन एज अ सर्किट. पैरेलल एजेस, टू और मोर डिस्टिंक्ट एजेस विथ सेम सेट ऑफ एंड पॉइंट्स. अगेन आई रिपीट, टू और मोर डिस्टिंक्ट एजेस विथ सेम सेट ऑफ एंड पॉइंट्स, दे आर बेसिकली नोन एज पैरेलल एजेस. डायग्राम में यू कैन सी E1 एंड E5 आर पैरेलल एजेस क्योंकि वो दोनों का एंड पॉइंट्स आर सेम. वी हैव टेकन द एग्जांपल ऑफ अ पाथ 1, 3, 4, 2. दैट मीन्स स्टार्टिंग फ्रॉम 1 यू आर ट्रैवलिंग टू 3, 3 से 4 पे जाता है, 4 से 2 पे जाता है. ओके, so that is a path. 1 is adjacent to 3, 3 is adjacent to 4, 4 is adjacent to 2. Fine. You cannot have a path like 1, 4, 2, 3. Okay? You cannot have a path like 1, 4, 2, 3. Why? Because 1 is not adjacent to 4. ओके, 1 इज नॉट एडजेसेंट टू 4, तो इसके लिए 1, 4, 2 विल नॉट बी अ पाथ. ठीक है, इट विल नॉट बी अ पाथ. इन द सेम एग्जांपल वी कैन सी द एग्जांपल ऑफ अ सर्किट. व्हाट इज अ सर्किट? 1, 2, दैट मींस 1 से 2 पे जाओ, 2 से 4 पे आओ, 4 से 3 पे जाओ और 3 से वापस 1 पे आओ. ओके, 1 से 2 पे जाओ, 2 से 4 पे जाओ, 4 से 3 पे जाओ एंड 3 से 1 पे जाओ. दैट इज द एग्जांपल ऑफ अ सर्किट. Okay, so is it clear? Path and the circuit. Okay, next is connected graph. A graph is connected if there is a path from any vertex to any other vertex. Okay, graph is said to be connected if there is a path from any vertex to any other vertex, and graph is said to be disconnected if it is not connected. Okay, so see, ye jo example abhi screen pe dikh raha hai, that is an example of a connected graph. ओके, जो एग्जांपल अभी स्क्रीन पे दिख रहा है, दैट इज एन एग्जांपल ऑफ अ कनेक्टेड ग्राफ. और
जो ऊपर ये एग्जांपल था जहां पे वी हैड एन आइसोलेटेड वर्टेक्स दैट इज फिगर टू. Figure 2 is an example of a disconnected vertex. Figure 2 is an example of a disconnected is an example of a disconnected graph. And jo figure 1 ka, which is the same one which we have here, this is an example of a connected graph. Okay, this is an example of a connected graph. Okay, connected graph means there will be a path from any vertex to any vertex in a graph. Disconnected means it is not connected. Then if a graph is disconnected, the various connected pieces are called the components of the graph. Okay, if a graph is disconnected, the various connected pieces are called components of the graph. And basically they are known as the connected components of the graph. This is what is an example. This is an example of a disconnected graph. This is a graph on 7 vertices. Okay, the diagram which you are able to see on the screen right now, this is an example of a disconnected graph. This is a graph on 7 vertices. Okay, this is a graph on 7 vertices and iska do components hai. Okay, iska दो कंपोनेंट्स है. सो दिस इज बेसिकली अ डिस्कनेक्टेड ग्राफ हैविंग टू कनेक्टेड कंपोनेंट्स. अगेन आई रिपीट, दिस इज एन एग्जांपल ऑफ अ डिस्कनेक्टेड ग्राफ हैविंग टू कनेक्टेड कंपोनेंट्स. ओवरऑल दिस इज अ ग्राफ ऑन 7 वर्टाइसेस. ठीक है, this is a graph on 7 vertices which is an example of a disconnected graph, and this disconnected graph has two connected components. Is it clear? This much is clear about the connected graph, disconnected graph. Okay. Next is the definition of a bridge. An edge between VI and VJ is said to be a bridge in a connected graph if deleting that edge creates a disconnected graph. Okay, again I repeat, an edge between VI and VJ is called a bridge in a connected graph if deleting the edge between VI and VJ would create a disconnected graph. Like you can see in this example, at present the graph which is seen on the screen is a connected graph on 7 vertices. Why it is connected? It is connected because you can travel from any vertex to any other vertex in the graph. You start with any vertex, कोई भी vertex ले लो as a starting point, वो vertex से तुम लोग कोई भी vertex पे travel कर सकते हैं, right? So this is an example of a connected graph. Now this example has a bridge. What is a bridge? Bridge is an edge जिसको डिलीट करने से कनेक्टेड ग्राफ बिकम्स अ डिसकनेक्टेड ग्राफ. अगेन आई रिपीट, ब्रिज इज एन एज जिसको डिलीट करने से मेरा कनेक्टेड ग्राफ डिसकनेक्टेड हो जाता है. ओके, सो इन दिस एग्जांपल कैन यू आइडेंटिफाई अ ब्रिज? बीडी.
BD, yes, the edge between the vertex B and D. वो एज को डिलीट करने से मेरा ग्राफ डिसकनेक्टेड होता है. ओके, अगेन आई रिपीट, इन द डायग्राम द एज बिटवीन बी एंड डी इज अ ब्रिज बिकॉज उसको डिलीट करने से मेरा कनेक्टेड ग्राफ डिसकनेक्टेड हो जाता है. Than the edge between D. कोई भी एज को डिलीट करेगा तो डिसकनेक्टेड ग्राफ नहीं मिलेगा. अगेन आई रिपीट, अदर देन बी एंड डी, दैट इज द एज बिटवीन बी एंड डी, वो एज को छोड़ के और कोई एज डिलीट किया तो ग्राफ डिसकनेक्टेड नहीं होगा. सो देयर इज ओनली वन ब्रिज इन दिस ग्राफ एंड दैट इज द एज बिटवीन वर्टेक्स बी एंड डी. Okay. This is clear about yes, the break. Okay. Okay, sorry. और भी एक ब्रिज है यहाँ पे GF. सेम ग्राफ में और एक ब्रिज है GF. क्योंकि वो H को डिलीट किया तो F आइसोलेटेड हो जाएगा. वो मेरे ध्यान में नहीं गया. The edge between GF, okay, वो भी ब्रिज है क्योंकि वो GF का एज को डिलीट किया तो मेरा F आइसोलेटेड वर्टेक्स हो जाता है. तो F आइसोलेटेड हो गया बट मेरा ग्राफ जो कनेक्टेड है वो डिसकनेक्टेड हो जाएगा. Fine. So this graph basically has two edges, two bridges. One is the edge between B and D and other is the edge between G and F. Okay, one is the edge between B and D, other is the edge between G and F. Okay, so this graph has two bridges. One is between B and D and one is between G and F. Is it fine? Yes, sir. Okay. So we go to the next part. Okay, Euler part, Euler circuit, we will start in the next lecture. Because wo naya topic hai, abhi 2 minute mein hoga nahi. So anyone has any doubts for the things which we have discussed today, sir? Not about sir, wo practical ke bare mein doubt puchenge chalega kya? Haan bolo sir. Wo Skylab ka sir hum log ko use kahan pe hoga sir? Matlab wo kai ke liye use hota hai, jaise ki C kaise wo driver wiper update karne ke liye hota hai, app ke liye hota hai, HTML web programming. Tum log ko agar tum log MSc karte ho तो वहां पे तुम लोग को इमेज प्रोसेसिंग में थोड़ा बहुत यूज हो सकता है. बट इमेज प्रोसेसिंग के लिए मेन जो सॉफ्टवेयर यूज होता है दैट इज नोन एज मैटलैब. मैटलैब और मैथमेटिका यूज करते हैं बट साइलैब आल्सो कैन बी यूज टू सम एक्सटेंट. और अगर नॉट एग्जैक्टली द सेम थिंग बट अगर तुम लोग ने साइलैब किया हुआ है तो मैथमेटिका एंड मैटलैब पढ़ने के लिए वो इजी हो जाते हैं. तो यू कैन से इट इज अ बेस सॉर्ट ऑफ थिंग फॉर लर्निंग योर एडवांस मैथमेटिकल सॉफ्टवेयर. एंड अनदर थिंग जो हम लोग अभी कर रहे हैं साइलैब में, इट इज जस्ट द बेसिक. ये वी आर नॉट डूइंग एडवांस थिंग्स इन साइलैब. तुम लोगों को सेकेंड सेमिस्टर में भी साइलैब है प्रैक्टिकल के लिए NSN में. ओके सर. तुमको मैटलैब भी है क्या? मैटलैब अभी नहीं है. मैटलैब तुम लोगों को पोस्ट ग्रेजुएशन में है. मतलब दोनों रिलेटेड है क्या सर? हाँ, दोनों रिलेटेड मतलब सेम टाइप है क्या मैटलैब और ये स्काईलैब?
रिलेटेड है, सेम नहीं बोल सकते बट सिमिलर है, क्योंकि बहुत सारा तुम्हारा जो कोडिंग रिलेटेड थिंग्स है वो थोड़ा सिमिलर हो जाएगा. सर मैंने मैटलैब में वो कुछ 3D हम लोग मतलब ये मैथ्स का कोडिंग करते हैं और उसमें कुछ तो 3D फिगर आता है, तो उसका क्या यूज है? 3D फिगर से अभी तुम लोग ये जो हम लोग ग्राफ पेपर में जो डायग्राम ड्रॉ करते हैं वो अपने को खाली 2D में मिलता है ना. यस और 3D में अगर तुम लोग को ड्रॉ करना है तो एवरीथिंग इज नॉट इजी टू ड्रॉ इन अ 3D थिंग. अगर सपोज तुमको क्यूब ड्रॉ करना है तो टू सम एक्सटेंट तुम लोग क्यूब बना लेते हैं, क्योंकि वो हम लोग ने स्कूल में सीखा था कि क्यूब कैसा ड्रॉ करना है या पैरेललोग्राम कैसा ड्रॉ करना है, राइट. ये तुम्हारे स्टैंडर्ड फिगर्स हो गए. बट अगर कोई स्टैंडर्ड नहीं है और फिर उसको तुमको 3D में ड्रॉ करना है या व्यू करना है तो दैट दिस थिंग विल help you out. Mathematical softwares will help you out. And sir, वो आप image processing को क्या बोलते थे? Image processing के लिए तुम लोग MATLAB use करते हो करके, मतलब syllabus में है. मतलब sir वो image processing होता क्या मतलब? Image processing होता क्या है? हाँ, अभी तुम लोग तुम्हारे mobile में selfies निकलते हो, right? Yes. फिर उसके ऊपर तुम लोग क्रिएटिविटी करते हो ना, किसी का मूंछ बनाते हो या किसी को टोपी पहनाते हो, क्या बोलते हो उसको तुम्हारा लैंग्वेज में, उसको क्या बोलते हो? फिल्टर्स. हाँ, फिल्टर्स सर, फिल्टर्स डालते हैं ना उसमें. हाँ, सॉर्ट ऑफ दैट फिल्टर्स ओनली. तो वो फिल्टर्स, फिल्टर्स इमोजीज, दैट एग्जैक्टली इज नॉट योर इमेज प्रोसेसिंग, क्योंकि तुम लोग ओरिजिनल इमेज को खुद भी नहीं करते हो, एक उसका डुप्लीकेट क्रिएट करते हो, राइट. तो दैट इज एन एग्जांपल व्हिच यू कैन रिलेट विद योर इमेज प्रोसेसिंग. अभी जैसे यू कैन, आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू वुड हैव सीन, पुराने दिन का टीवीज देखा है तुमने और मॉनिटर्स देखा हुआ है जो क्या उसको CRT या कुछ बोलता था? यस सर, वो डब्बा आता था, डब्बा. हां सर. हां, तो डब्बा और आज की डेट में जो LEDs आता है, जो तुम्हारे मॉनिटर होते हैं LEDs के, वो दोनों में वो LCD था ना, LCD और अभी जो LED वाले आते हैं. यस सर, यस सर. तो वो जो CRT था जो पहले वाला और अभी वाला जो है LED या LCD, उसमें मेन डिफरेंस क्या है? तुम्हारा रेजोल्यूशन में डिफरेंस है करके, जो तुम लोग पिक्सेल्स बोलते हो ना मोबाइल में भी. यस सर. तो वो जो क्या होता है, जितना रिजोल्यूशन अच्छा रहेगा उतना पिक्चर तुमको इमेज अच्छा दिखता है. Yes. तो वो इमेज प्रोसेसिंग में यू कैन से कि तुम लोग वो इमेज को प्रोसेस करके उसको रिफाइन कर सकते हैं यूजिंग द सॉफ्टवेयर. ये मींस आई शुड नॉट यूज दिस काइंड ऑफ एग्जांपल्स और टर्मिनोलॉजीज. आजकल ये क्या बोलते हैं इसको, वेब क्राइम्स, व्हाट यू से वेब क्राइम्स, आपने किसी का फोटो उठा के उसको मॉर्फ कर दिया कि क्या बोलते हो ना, क्या टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं, मॉर्फिंग बोलते हो ना उसको, किसी का फोटो उठा के उसको ये कर दिया करके. यस सर, यस सर. हाँ, तो वो सब जो है वो तुम लोग वो दैट कैन बी कंसिडर्ड एज अ पार्ट ऑफ इमेज प्रोसेसिंग. सर, ये अभी जो आज के वाले चैप्टर का आप PDF डाल दोगे क्या? हाँ, जो अभी वो डायरेक्टेड ग्राफ्स का हो गया वो मैं डाल देता हूँ अभी. ओके सर, थैंक यू. ठीक है, नो डाउट सर. ओके, तो आई विल एंड द क्लास. ठीक है.